Okay. चिंता मत करो ब्लैक। मुझे दूसरा पेट चाहिए। निकी, क्या तुम्हें बिल्लियाँ पसंद हैं? हाँ? चलो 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 चलो। ब्लैक, क्या तुम्हें खरगोश पसंद है? हेलो रैबिट्स। ये कितना क्यूट है ना? हाँ, वो मेरी कैरेट थी। मामी! निकी, क्या तुम्हें खरगोश पसंद है? ब्लैक, तुम्हारे लिए मेरे पास तोता है। हेलो। हाय, हाय, मेरा नाम व्लाद है। मेरा नाम व्लाद है। नो, मैं व्लाद हूँ। मुझे नहीं पता था तुम बोल भी सकते हो। आउच! तुम उधर जाओ। मुझे दूसरा पेट चाहिए। निकी, क्या तुम्हें तोता पसंद है? हाँ। ठीक है। ब्लैक, देखो, ये तुम्हारे लिए। ये कितना क्यूट है। हेलो। तुम क्या कर रहे हो डॉगी? मामी! मम्मी देखो, इसने क्या किया? मुझे दूसरा पेट चाहिए। निकी, क्या डॉग्स पसंद है? ब्लैक, देखो, मेरे पास नया पेट है। मम्मा आप क्या सोच रहे हो? नहीं, ये एक बकरी है। मम्मी ये एक फार्म पेज है। मुझे दूसरा पेट चाहिए। निकी, क्या तुम्हें बकरियां पसंद है? चू, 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 ओह, ओए! और चिक्स कैसे रहेंगे? वाओ चिक्स। ओए, कहाँ जा रहे हो तुम? आ जाओ चिक्स। चिक्स चलो खेले। तुम कहाँ जा रहे हो? मुझे दूसरा पेट चाहिए। मामी! आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चलो, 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 चलो। ओह, टाडा! नया पेट। क्या मैं राइड कर सकता हूँ? ये! चलो! चलो, चलो, चलो। वो राइड नहीं कर रहा। ठीक है। सुंदर बाल। तुम कौन सा शैम्पू यूज करते हो? कितने सारे एनिमल्स। टू टू टू। ओह, कितने क्यूट। मुझे एनिमल पसंद है। क्या तुम्हें पेट्स? पेट सैलून में स्वागत है। हाय! नेक्स्ट वन। हेलो! हाय। ओह, तुम्हारा नाम क्या है? ओह, अच्छा। चेकलिस्ट। ठीक है, चलो चेक करें। आ जाओ, आ जाओ। चलो करते हैं। ओह, तुम कितने लंबे हो? 25 प्लीज। स्केल ले लो। Okay. ठीक है, शुक्रिया। 4 किलोस। ठीक है। ओह नहीं। तुम तैयार हो? वो बढ़िया, कमाल की। दूसरी कॉस्ट्यूम चाहिए। अच्छा आइडिया है। तुम बहुत सुंदर हो। क्या तुम्हें ये स्टाइल पसंद है? मुझे ये वाला चाहिए। ठीक है, मुझे लगता है ये बेटर है। ठीक है,
अपनी बिल्ली ले जाओ। बाय बाय। बाय बाय। नेक्स्ट वन। ओके। हाँ, आ जाओ। ओह, तुम बहुत क्यूट हो। सुपर। सब ठीक है। चलो तुम्हारा वेट चेक करें। तुम बहुत भारी हो। ठीक है, एक सेकेंड। रुक जाओ, रुक जाओ। तुम बहुत अच्छे हो। ठीक है, तुम तैयार हो? निकी, हमें नया लुक चाहिए। ठीक है। तुम गजब के लग रहे हो। निकी, एक नया लुक। ठीक है। मुझे तुम्हारी स्टाइल पसंद है। नेक्स्ट वन। Okay. ये कॉस्ट्यूम सर्दियों के लिए। तुम्हें कुछ खाना है? ठीक है। तुम तैयार हो? बाय बाय। बाय बाय। नेक्स्ट वन। अंदर आ जाओ अजय। ओह माय डियर, तुम बहुत क्यूट हो। ओके। Blue or brown? निकी, ब्लू और ब्राउन आंखें हैं। चेक करो। Blue or brown? Amazing. ओह, तुम कितने गंदे हो। Okay. तुम बहुत साफ और गीले हो। Okay. मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ पंख हैं। अब ये तैयार है। Nice hat. नेक्स्ट वन। Hello. हेलो। ये एक प्रिंसेस बनना चाहती है। निकी, हमें एक प्रिंसेस लुक चाहिए। ओह, शुक्रिया निकी। तुम बहुत सुंदर हो जाओगी। बस एक मिनट रुको। Okay. तुम अच्छी दिख रही हो। ओह, थैंक यू। No. शायद दूसरा कट। ठीक है। नहीं, ये बहुत छोटी है तुम्हारे लिए। निकी, हमें एक बड़ा साइज चाहिए। Okay. ठीक है। वाओ, ये अच्छी ड्रेस है। अब तुम तैयार हो? वाओ, ये गजब है। बाय बाय। मुझे बिल्लियाँ पसंद है। हाय ब्लाड। वाह, ये कितना प्यारा है। हाँ। कितनी सुंदर बिल्ली। चिंता मत करो। क्या हम बदल सकते हैं? ठीक है। मुझे डॉग्स पसंद है। तुम बहुत प्यारी हो। बाय बाय। बाय बाय। नहीं नहीं नहीं, मेरे कमरे में नहीं। चलो। Hey, you! अरे तुम यहाँ हो। ठीक है। ओह, कितनी प्यारी।
ठीक हूँ। ओह, चार्ली, तुम क्या कर रहे हो? नहीं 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 चार्ली। पुशी पुशी चूची चूची। Okay. तुम क्या कर रहे हो माय डियर? What? हे, मुझे सोना है। No! अपनी बिल्ली वापस ले लो। अपना डॉगी वापस ले लो। आजा मेरी किटी बिल्ली, कितनी क्यूट। ओह माय स्वीटी, मुझे तुम्हारी याद आई। चलो शॉपिंग चले। चलो चलो। शायद ये वाला। ओह नो, डॉग के लिए है। ये तुम्हारे लिए। क्या पसंद है? शायद ये वाला। मुझे बिल्लियाँ पसंद है। मुझे डॉग्स पसंद है। और आपको? आपको सब ये दरवाजा क्यों खुला है? ओह नहीं, एलिस, मम्मी, निकी, निकी। क्या हुआ? दरवाजा किसने खोला? बिल्ली बाहर भाग सकती है। खोलो खोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता। वो घर में है, चलो उसे ढूंढते हैं। निकी चलो चलो चलो। एलिस, क्या तुम यहाँ हो? एलिस, शायद वो रसोई में हो। No! शायद उसे भूख लगी हो। Okay. उसे ये क्यों पसंद है? ओह, किटी किटी। किटी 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 किटी। ओह, Hello? क्या तुमने किटी को देखा? No! शायद वो सोफे के नीचे हो। कीटी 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 कीटी। ओह, मुझे पता है उसे स्विमिंग पसंद है। एलिस, क्या तुम यहाँ हो? नहीं, यहाँ कोई नहीं है। मैंने तुम्हें दरवाजा बंद करने के लिए कहा था। मैं नहीं, ये मैंने नहीं किया। मेरे पास एक आइडिया है। आ जाओ बॉयज, चलो। हमें अनाउंसमेंट करने की जरूरत है। हमें उसकी एक पिक्चर चाहिए। खोई बिल्ली। ठीक है, हो गया। और प्रिंट। मेरी बिल्ली। ठीक है, तुम यहाँ जाओ, तुम वहाँ, और मैं इस तरफ जा रही हूँ। कीटी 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 Okay. कीटी। कीटी कीटी कीटी। ओह मेरी कीटी। कीटी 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 कीटी। बिल्ली खो गई। कीटी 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 कीटी। हाँ, कीटी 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 कीटी। ओह, हम एलिस को नहीं ढूंढ पाएंगे। ओह कोई बात नहीं, शायद कोई उसे ढूंढ लेगा। ठीक है, मुझे कपड़े धोने हैं। ओह मेरी बच्ची, तुम मिल गई। ओह बच्चों बच्चों, मैंने इसे ढूंढ लिया। ओह एलिस। मैंने तुम्हें मिस किया। इसे कॉलर, घर और खिलौने चाहिए। हाँ। चलो दुकान पर चले।
ओह, क्या ले? तुम्हें क्या चाहिए? शायद ये वाला। ओह, ये रहे घर। ओह, ये वाला सुंदर है। क्या तुम्हें पसंद है? ठीक है। अब तुम कभी नहीं खोगी एलिस। बहुत अच्छे। अब तुम्हारा अपना घर है। हाँ। पेट्स को साथ रखो और प्यार करो। बाय बाय। बढ़िया मौसम। रन! हाय, तुम कैसे हो? सच में? डॉग्स, तुम कहाँ हो? डॉग्स, हे! डॉग, डॉग, कहाँ हो तुम? मेरे डॉग्स को देखा है? मेरे पास एक आइडिया है। हेलो, तुम्हारी मदद चाहिए? मदद, ठीक है। हाय, क्या हुआ? हमारे डॉग्स खो गए हैं। ठीक है। मेरे लिए रुको। डॉग्स को देखा? मुंह खोलो। Okay. यहाँ नहीं। डॉग्स। मैं एक जानवर देख सकता हूँ, चलो। है। क्या ये तुम्हारे जानवर है? हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। कुकू। हाँ। मेरा डॉग कहाँ है? एक मिनट रुको। ओह। मेरा लकी डॉग, मैं बहुत खुश हूँ। ओह। Come on! नहीं नहीं। 1 2 3 4 5 6 7 8 ये। मुझे पता है, उन्हें खाना चाहिए। मेरे पास कुछ नहीं है। मेरे पास एक आइडिया है। हॉट डॉग्स। Okay. ओह, हॉट डॉग्स के लिए धन्यवाद। तुम्हारे लिए टेस्टी। बाय बाय।